मोहतरम सामिन करामक जैसा कि हम जानते हैं कि अदब के लोबी मानी एहतराम और तहजीब वगैरह के हैं अदब अपने ख्याल व जज्बात का मुतार कन अंदाज में इजहार का नाम भी है अदब की एक बड़ी खूबी यह है कि इसमें तहजीब और अखलाक के दायरे में रहकर अपने ख्याल का इजहार किया जाता है लेकिन कभी कभी शोरा और अदबा अपने ख्याल के इजहार में तहजीब अखलाक के दायरे पार कर जाते हैं ये मसला भी हल तलब है कि ऐसे अशारो मजामी को अदब में शुमार किया जाए या नहीं जिनमें अदब एहतराम का फकदान है आज हम ऐसे ही शायरी का तस्करा करने जा रहे हैं, जिसमे अखलाक तहजीब का दामन हाथ से छोड़ दिया गया बहुत से शायर ऐसे है जिन्होंने महफिल में या फिर तन्हाई में ऐसी शायरी की जिसमें बाजारीपन और गैर अखलाकाना गालिब रहा यह अशार बाज़ औकात दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने के लिए मजाक के तौर पर लिखे गए और कभी दूसरों की तजलील इस शायरी का पस मंजर रहा मुख्तसर बात यह है कि ऐसी शायरी जिसमें फाश बात की जाए या अखलाक से गिरा हुआ मजमून बयान किया जाए इसे हजल कहा जाता है अंग्रेजी में हसल को नॉनसेंस सेंस पोइट्री का नाम दिया गया है अक्सर शायर ऐसे अशार को अपने मजमु कलाम का हिस्सा नहीं बनाते न ही ऐसे अशार के लिए अपना नाम इस्तेमाल करते हैं जिसका सबसे बड़ा मकसद माशरे में खुद को बदनामी से बचाना है लिहाजा अक्सर हजली शायरी सीना बसीना आगे बढ़ती रही और ये अशार गुमनाम भी रहे तहम फिर भी बहुत से अशार अपने उसलूब अंदाज आहंग या फिर एनी शाहिदीन के लिए अपने खालि का पता बता देते हैं नाकदीन का कहना है कि हजलिया शायरी में शायर का शादी पस मंज़र में चला जाता है और लाशोर सामने आता है जाफर जटली नज़ीर अकबर आबादी जोश मली आबादी वगैरह के नाम हजलिया शुरा में होता है क्याम पाकिस्तान के बाद कुछ शायरों ने गज़ल की इमायत और रमजियत से मुकम्मल तौर पर बगावत की और नई लिसानी तश्लात की बुनियाद रखी यह अदब के कारीन को चौंका देने की एक नाकाम कोशिश थी उस शायरी में बेरबती और तोड़ फोड़ दिखाई देती है यहाँ पर इस बात का तस्करा इसलिए हुआ कि इसी काबिश को एंटी गजल कहा गया और इसी एंटी गजल को नाकदीन ने हज़ल की तरक याफ्ता शिकल कहा है हजल या एंटी गजल की चंद मिसालें मुलाजा कीजिए पड़े हो राह में पत्थर की सूरत गुजरने वालों की लातें भी खाओ इसके नाम पर कब हमने उठाया घाटा सुब तक बोल गए रात का चूमा चाटा और पटख पाटी पुरानी पंक्चुएशन चटख चंदन असीर अफकारने का मोहतरम शामिन ये थी हमारी आज की वीडियो इस हवाले से कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज We'll be right <laughs> back.